थोड़ा किनारे रहिए भाई, थोड़ा सा एक या सामने से थोड़ा सा जगह दे दीजिए। बैठ जाए आप मेरे साथ आइए सर। अब सभी से झूले से विलम्ब कर आपके हस्त सुनते हैं। आइए नमन करें, आदम्य का अभिनंदन करें, भगवान सूर्य का वंदन करें, भूत भवन धारी भगवान शंकर प्रचंडम प्रतिष्ठम प्रगल्भम परेशम अखंडम मदम भानुकोटि प्रकाशम तनय हसूल निर्मूलनम शूलपाणे भगे हम भवानी पति भावगम्यम। आप पर ब्रह्म परमात्मा को साक्षात्कार करके सुअवसर आप प्रणाम करें। आदरणीय मंत्री जी